नमस्कार आपण मानक समस्त मोर चैनल हेल्दी फूड भाई बंदना को अनेक अनेक स्वागत। आगो को आसुची सांब दशमी। एही सांब दशमी उपलक्षे आमे आज प्रस्तुत करबा ओडिसा गोटे पारंपरिक और ऑथेंटिकेट पिठा बुढ़ा चकुली। यह खाइबा को तो बहुत भल लगी थाए। यह बनया मध्य बहुत सहज। वीडियो को स्किप न करी मूलर शेष पर्यंत देखंदु एवं मो बतेबा प्रोसेस रे आपण याको थरे निश्चित भाबरे बनाई के देखंदु। यह आपणकर सबुथर अपेक्षा अधिक टेस्टी रहइबो। चलंतु ताहले प्रस्तुत करिबा बुढ़ा चकुली। देखंदु जो बिरी चाउल को हमें बतरै के रखिथिले ताकू मोरे बाटी नैची आको बेसी पतला करबानी कि बेसी मोटा करबानी। देखंदु आगे फेंटा फेंटी करके हमें रखि दबा जो गुड़ फुड़ पकड़ से आउटे पानिया हो तेणु बेसी मोटा नहीं बेसी पतला नहीं ये रखी कन्सिस्टेंस रखी गोटे फेंटी दबा फेंटी नहीं रखीद बेसी भी फेंटी देले बबल्स हो गले टे फुलीज कल सकाल देखो भल भाव फेंटी नौ फेंटी ने पूरा पूरी हल्का हल्का हो पिठा जो करवा एकदम बहुत बढ़िया ठीक अच्छे भल के फेंटी नवा। देखो ये प्रथम मुझे नड़िया कोरा नहीं नड़िया खंड नहीं छेना नहीं घर तैयारी छेना ये मुझे गुड़ गुड़ को भांगी नहीं आउ नहीं गुजराती दी चटे ये गोलमरिच टी आउ खंडे अदा ठीक अच्छे मुझे आण नहीं से 2 कप आण नहीं प्रस्तुत करी कहतु मुझे नहीं गोटे कप चाउल अधा कप बिरी तार अधारू अधिका मुझे आण को बाकी मुझे रखीदे सबुतक करी एवं मुझे मोर जो सब जिनस देख सबुतक ये आड करी। देखो प्रथम मुझे नड़िया कोरा नड़िया को आड करदेली तापर मु आड कर दूची ये देखो जो गुड़ को नहीं से गुड़ को भी आड करदेली हमारे छेना को भी आड करदेली नड़िया पाती नड़िया जो रखी थी आड करदेली एवं आम गुजराती गुंड गोलमरिच भी आड करना। देखो मुझे अदा को कोरिकी पकईदेली गुजराती गुंड टी पकई गोलमरिच पकईली एवं लुण टी पकईवा ठीक अच्छे लुण पकई नेला आम सब गुड़ा को भल भाव गोल ना हाथ भी गोलेवा कहीं जो गुंड गुड़ गुड़ाक अच्छे से एकदम मिसवा दरकार अच्छे सागे ठीक अच्छे भल भाव गोले। देखो गोटे चामच देसी घी मुझे देली देखो ताती गलानी एवं आम जो आण को गोल रखीचे याद आड कर सीम आंचरे आम को हवा को दबा गोटे घोड़े दबा सीम आंच को सीम करदे घोड़े नहीं आम बेसी समय नहीं 2 मिनिट दबा कहीं तलू पोड़ आम गुड़ पकईचे तेणु 2 ରୁ 3 मिनिट जाए आम हवापाई दबा देखो आम आसला आम को उल्टे ना आउ थे घोड़े आउ 2 मिनिट दबा देखो एपटा भी हो गला 2 मिनिट या आम आउ थे उल्टे ना एपटा भी उल्टे नेली केते बढ़िया कि आमर हो जाए फुला फुला हो पूरा बहुत बास्ना हो करके सब जिन पड़े बास्ना बहुत जोर बहुत बहुत बास्ना हो चलतु आम आउ गोटे प्रस्तुत कर बेसी मोटा रखिबानी बेसी पतला भी तो पतला तो जमा हुए मोटा भी बेसी करवा दरकार पूरी सीम आम बसई 2 मिनिट देखिए देखो आम गोटे चकुली होती फुलुची गोटे दबा आगे गोटे कथा ये आप सब चेष्टा कर देसी घी करने देसी घी कले तो बास्नाटा बहुत बढ़िया रुए एमती नहीं तेल भी हो पार वनस्पति हो पारे कि देसी घी बास्नाटा बहुत बढ़िया आसो आ ठाकुर पूजा जेहेतु करवा देसी घी तो करवा नहीं दरकार किंतु देसी घी यहाँ भी हो आसला प्रथम आम साइड उठी जाऊँ पूरा पूरी आग साइड करदे उल्टे ना भी उल्टे नेली मतलब बढ़िया भाव में एबे देखंतु हमर बुढ़ा चकुली प्रस्तुत हो गलानी आपण देखिकरी जान परते केते बढ़िया हेतु ता टेस्ट भी आपण ए प्रोसेस रे करंतु। एबे देखिले केते सहज रे और सुविधा रे आमे ए बुढ़ा चकुली को बनै नेले आपण एही सांब दशमी पूजा रे को निश्चित भाव रे बनंतु एवं सूर्यंक पाखे रे एहा को पूजा करंतु। वीडियो टी को लाइक शेयर सब्सक्राइब करबा पई जमा भूलंतु नै पाखरे थिबा बेल आइकन रे प्रेस कर दियंतु मो नेक्स्ट रेसिपी नोटिफिकेशन पाइबा पई रहूची पुणी गोटे नुवा रेसिपी सहित आसीबी। नमस्कार।